Sana Madni, please pick up the phone. सो हेलो दोस्तों, मेरे चैनल का होस्ट आपका रिंगटोन प्रिंसिपल। दोस्तों मैं आपके लिए कोई नई रिंगटोन वीडियो लेके आ चुका हूँ। तो दोस्तों मैं कमेंट आया सना मदनी नाम का, तो मैं सना मदनी नाम का रिंगटोन लेके आ चुका होगा। फर्स्ट टाइम आया तो तक में ना दोस्तों, अगर आपको भी इस नाम का रिंगटोन चाहिए तो आप मेरे को कमेंट करके बता देना, या आपका अपनी फैमिली का या अपनी जीएफ का, आपको किसी का नाम का भी चाहिएगा, आप मेरे को कमेंट बॉक्स में अपने नाम का रिंगटोन दे देना। मैं आपको उस नाम का रिंगटोन जल्द से बना के दे दूँगा। और दोस्तों इससे पहले मैं आपको ये बता दूँगा, अगर आपको रिंगटोन सेट करने में कोई दिक्कत होती है तो आप मेरे को कमेंट करके बता देना। मैं आपको बता दूँगा रिंगटोन कैसे सेट कर सकते हो अपने फ़ोन में। अगर आप चैनल में फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लो। इससे क्या रहेगा, जब हम वीडियो डालेंगे आपके नाम की नोटिफिकेशन शो हो जाएगी। अगर दोस्तों आपको अगर कोई दिक्कत होती है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में चैनल की लिंक दे रखा है, वहाँ आप जाकर अपने नाम का रिंगटोन इजीली डाउनलोड करके अपने फ़ोन पर सेट कर सकते हो। अगर अभी तक आप मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो जाकर इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो। इंस्टाग्राम की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। अगर यहाँ आपको कोई दिक्कत होती है तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पे मैसेज कर देना, वहाँ हमारी बात हो सकेगी। तो दोस्तों आई होप आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो तक के लिए बाय। Sana Madni, please pick up the phone. Sana Madni, please pick up the phone. Sana Madni, please pick up the phone. Sana Madni, please pick up the phone.